अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ सब भाई ठीक हो गए। मैं मोहम्मद अजमल बात कर रहा हूँ डेरा गादी खान से। तो माशाल्लाह ये 40 बकरे लिए भाई ने इस्लामाबाद के, अल्लाह पाक भाई के नसीब में करे कुर्बानी के लिए। तो आज तारीख है 18 तीसरा महीना 2020। तो ये गाड़ी भी आ गई है, आज कार्गो कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। भाई ने पेमेंट भी दे दी थी, भाई ने इतबाद किया। ये माशाल्लाह 40 बकरे जा रहे हैं। तो ये इस्लामाबाद, ये देखें, ये भाई निशानी भी लगी है, ये चेक कर लें। जो भी विजिट करना चाहे मेरी लोकेशन डेरा गादी खान है, आए अपनी मर्जी से लें और चुन चुन के लें। जुलो यार, जो जुलो छिको, जितनी भाई भाइयों को लाड चाहिए बकरियों की बकरों की मिल जाएगी इंशाल्लाह मुनासिब रेट में। जुलो यार, जुलो छिके ना, जुलो छेक छेक। ये नंबर 1 पे ये गया है, गण देवा है एक, ये डू डे हक लेने बनो, डू आ गए, दो आ गए, ये तीसरा जा रहा है। ये नंबर 3 पे आ गया। और एक कितनी आ गए, नंबर 4, 4 नंबर इशू है था, 4 ये 5 आ गए ना। और ये 6 गण देवा है यार भला, भी ये 7, ये निशानी लगी है इनको, ये 7, ये 8 लड लड, ये 9 है था, ये 9, ये नंबर 9 पे ये एक ही दावा था, ये 10, ये 11, ये देखो 11, ये 12, 12वां है, ये नंबर 12। उठा लो को आराम नाल यार। ये कितनी आ गए, ये नंबर 13, नंबर 13 पे यार, या एक 13 आ गए ना, नंबर 13, नंबर 14 ये है। और ये कितना है, 15, ये हाँ वेला लाड लाड, ये नंबर 15, वेला वेला नंबर 16 ये है, 16 नंबर पे ये जा रहा है, 16, हाँ 16 गण देवा है। ये 17 ये गण, ये 17 नंबर 17 ये दे यार 18, ये 18वां है था, 18, ये 19 आ गए था, 19 बे है। ये नंबर 20 पे ये जा रहा है, नंबर 21, ये नंबर 22, नंबर 22, ये नंबर 23, ये नंबर है कितना है, ये 24। ये देखे भाई, ये कार को कर रहे हैं आपके, ये 24 आ गए था, 24 आ गए हैं, बाकी ये 25 का ये हो रहा है। नंबर है 25 था, 25, ये 26 था, ये 26 जो थी आराम 26 पे यार। नंबर 27, नंबर 28, ये 28 था, ये हाँ 28, ये 4, ये 29, ये 29 भाई यार पकड़ भाई उठो कर, 29 वाला है था, ये 3 वाला है, नंबर 3 हाली सब करो बे, कितनी खड़ा है 3 आ गए। नंबर 31 पे ये जा रहा है, निशानी लगी है सारा कुछ, 31 वाला है, ये दे जल्दी दे, 31 आ गए, नंबर 32, ये कितने 33, नंबर 33 ये है, ये 34 नंबर पे यार। लड्डू लड्डू अगते करो यार, हक्कल दे 34, ये 35, अगते हक्कल दे चौदान नंबर, ये कितनी है 35, ये नंबर 36 पे ये जा। और
ये नंबर 27 पे ये जा रहा है। 77 77 आ घंटा नंबर 38 ये 39 नंबर तो ये 40 पे ये जा रहा है। अल्लाह पाक भाई के नसीब में करे तो माशाल्लाह कुर्बानी के लिए लिए ये नंबर 40। ये भाई आपके 40 बकरे हो गए हैं टोटल। ये देखें अल्लाह पाक भाई के नसीब में करे, ये देखें 40 हो गए हैं आपके। ठीक है।